सुबह सवेरे बाग़े जिनाह की सैर कर रहा हूँ और ये सारा जो इलाका है पहाड़ी पर है। परिंदे हैं यहाँ पे रखे हुए। ये वायरी बना हुआ है, बहुत बड़ा नेट है और उसमें वो एक दरख्त भी है। बड़ा पुराना दरख्त है ये, इससे बड़ी यादें हैं वाबस्ता मेरी। और यहाँ आता जाता रहता था मैं भी जब ये दरख्त है बिल्कुल सामने। सुबह सवेरे बाग़े जिनाह की सैर कर रहा हूँ और ये सारा जो इलाका है पहाड़ी पर है। परिंदे हैं यहाँ पे रखे हुए। ये वायरी बना हुआ है, बहुत बड़ा नेट है और उसमें वो एक दरख्त भी है। बड़ा पुराना दरख्त है ये, इससे बड़ी यादें हैं वाबस्ता मेरी। और यहाँ आता जाता रहता था मैं भी जब ये दरख्त है बिल्कुल सामने।